दोस्तों, कीड़ों द्वारा बनाया गया एकमात्र भोजन शहद ही है जिसका उपयोग मनुष्यों द्वारा किया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि शहद कभी भी खराब नहीं होता है, क्योंकि शहद का रासायनिक यौगिक ऐसा होता है जो इसे बैक्टीरिया के प्रभाव से बचाए रखता है। शहद में एंटीसेप्टिक, एंटीबायोटिक और अन्य औषधीय गुण भी होते हैं, जिनके कारण ये स्वास्थ्य संबंधी कई समस्याओं के इलाज में लाभकारी है। तो आइए जानते हैं शहद के मुख्य फायदों के बारे में। नंबर 1, खांसी का इलाज करें। शहद में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो कि खराब गले को आराम देते हैं और ऐसे बैक्टीरिया को खत्म करने में मदद करते हैं जो संक्रमण का कारण होते हैं। खांसी से जल्दी राहत दिलाने के लिए ताजे नींबू के रस और शहद के एक बड़े चम्मच का मिश्रण तैयार करें और नियमित अंतराल पर इस घोल को पीते रहें। नंबर 2, ऊर्जा के स्तर को बढ़ाएं। शुद्ध शहद में एंजाइम, प्रोटीन, खनिज और अमीनो एसिड की मात्रा होती है जो किसी व्यक्ति में ऊर्जा के स्तर को बढ़ाने में योगदान देती है। नंबर 3, पाचन तंत्र के लिए। शहद एक प्रभावी एंटीबैक्टीरियल है। ये पूरे पाचन तंत्र के लिए लाभकारी है। शहद गैस को भी बेअसर करता है जो अक्सर ज्यादा खाने की वजह से होती है। भारी भोजन से पहले शहद के 1 या 2 चम्मच का सेवन पाचन प्रक्रिया में सुधार के लिए सबसे अच्छा तरीका है। नंबर 4, घाव और चोट को ठीक करें। गुनगुने पानी और हल्के साबुन से घाव और चोट की सफाई करने के बाद प्रभावित क्षेत्र पर शहद लगा लें और एक पट्टी से पूरी तरह प्रभावित क्षेत्र को ढक लें। हर 24 घंटे बाद पट्टी बदलें। जिन लोगों को एंटीबायोटिक दवाओं से एलर्जी होती है, शहद उनके लिए एक बेहतरीन विकल्प है। नंबर 5, मांसपेशियों की थकान के लिए। शहद एथलीट के प्रदर्शन और सहनशीलता के स्तर को बढ़ाता है और मांसपेशियों की थकान को कम करता है। ग्लूकोज तुरंत शरीर द्वारा अवशोषित हो जाता है और तत्काल ऊर्जा प्रदान करता है, जबकि फ्रक्टोज धीरे धीरे अवशोषित होता है और शरीर को निरंतर ऊर्जा प्रदान करता है। नंबर 6, जलने के लिए। आप शहद का उपयोग छोटी सी जलने की चोट पर भी कर सकते हैं। इसके जीवाणुरोधी और फंगस रोधी गुण बैक्टीरिया के विकास को रोक सकते हैं और रोगाणुरोधी गुण संक्रमण को रोकने में मदद करते हैं। नंबर 7, नींद के लिए। कई लोगों को सोने में परेशानी होती है। शहद इस समस्या के लिए एक सरल उपाय है। शहद ट्रिप्टोफैन को आसानी से मस्तिष्क में प्रवेश करने की अनुमति देता है। ट्रिप्टोफैन एक यौगिक है जो कि हमें अच्छी नींद दिलाता है। शहद और दूध दोनों ट्रिप्टोफैन युक्त खाद्य पदार्थ है, इसलिए बिस्तर पर जाने से पहले 1 गिलास दूध के साथ शहद लें। नंबर 8, मोटापे के लिए। सुबह के समय खाली पेट 1 गिलास गुनगुने पानी के साथ शहद और नींबू का रस पीने से वजन कम होता है। ऐसे करने से लीवर की सफाई के साथ विषाक्त पदार्थों को हटाने और शरीर में वसा को बाहर करने में मदद मिलती है। नंबर 9, चेहरे के लिए। शहद के रोगाणुरोधी और फंगस रोधी गुणों के कारण यह स्वस्थ और चमकदार त्वचा पाने के लिए सर्वश्रेष्ठ घटक माना जाता है। हर दिन चेहरे पर शहद लगाना त्वचा के लिए लाभदायक होता है। शहद के मास्क का उपयोग मुहासे और काले धब्बे के इलाज में सहायता करता है। ये होंठों को भी नरम बनाए रखता है। शुद्ध शहद का उपयोग करने से होंठ नरम बनाए रखने में मदद मिलती है। इसके लिए सोने से पहले होंठों पर बस कुछ शहद लगाकर रात भर छोड़ दे। नंबर 10, ब्लड शुगर को नियंत्रित करें। शहद मीठा होता है, लेकिन शुगर से पीड़ित लोग भी बिना किसी समस्या के इसका मजा ले सकते हैं। वास्तव में शहद फ्रक्टोज और ग्लूकोज के संयोजन के कारण ब्लड में शुगर के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है। शहद आपके ब्लड में शुगर के स्तर को तेजी से बढ़ने नहीं देता है।